देखो भाई ऐसे ही निकाल रहे हैं सब कंपनी से बाउंड साइन कराने के बाद। ब्रेक हो गया है। एक डंडा लेके खड़ा है ये ग्लेन कंपनी है वो। बोल रहा है कल ड्यूटी मत आना। बोल रहा है जिसका नाम बोल रहा है बाहर जाते जाओ कल से मत आना ड्यूटी। हाँ भाई निकाल रहा है। हाँ निकाल रहा है सबको। देखो भाई देखो क्या कर रहा है ये ग्लेन है। बॉन्ड साइन कराया है 1 साल का। ITI वालों को निकाल रहा है। टोपी बोल रहा है कल ड्यूटी मत आना। देखो देखो कैसा दादागिरी दिखा रहा है। देखो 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 कैसा धक्का मार के निकाल रहा है। धक्का मार के देखो देखो पेज लिया है हाथ में। अरे जब छोड़ के ही जाना है तो पीट के जाओ। तुम्हारा भी नाम बढ़ गया तो वाले तो आ जाओ यार। बाकी तुम कैसे खड़े हो? चलो ना। देखो ये ग्लेन है। लेते समय तो बाबू सोना करके बुलाता है। भगाते समय देखो सारा डंडा लिया है हाथ में भोंसड़ी। एक काम करो। बोल दिया हेलो। साढ़े 8 सवा 8 हो जाना। ठीक है तुम भाई नाम बोल दिया ना मेला।